तो दोस्तों इस ब्लूटूथ हेडफोन में प्रॉब्लम ये है कि कभी लेफ्ट साइड का स्पीकर आवाज़ आता जाता है और कभी राइट साइड का स्पीकर में आवाज़ आता है जाता है। कभी कभी दोनों साइड का स्पीकर का आवाज़ बंद हो जाता है, कभी आता है। यानी कि इस ब्लूटूथ हेडफोन में जो प्रॉब्लम है वह लूज प्रॉब्लम है। अब दोस्तों लूज कहाँ से होता है, कैसे आप पता करेंगे, इसको मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ और आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं पूरी डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो ब्लूटूथ हेडफोन है इसमें का एक साइड का स्पीकर कभी बजता है, कभी दूसरे साइड का स्पीकर बजता है इसको यूज़ करते समय, और कभी दोनों साइड का नहीं बजता है, कभी दोनों साइड का बजता है। इसका मतलब ये है कि ये जो हेडफोन है इसमें लूज प्रॉब्लम है। दोस्तों लूज कहाँ से हो रहा है, कैसे पता करना है, मैं आपको बताता हूँ। आपको सबसे पहले आपको हेडफोन को ऑन कर लेना है, अपने मोबाइल में कनेक्ट कर लेना है, कोई सॉन्ग वगैरह चला लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको अपने गले में लगाना है और इसका जो ईयरफोन है उसको कान में लगा लेना है। और उसके बाद आपको क्या करना मैं आपको बताता हूँ। एक हाथ से आपको ईयरफोन का वायर है उसको बीच से पकड़ना है और दूसरे हाथ से पहले जो ईयरफोन है वहाँ से आपको हिलाना है। अगर हिलाने से आवाज़ आता जाता है तो वहाँ से प्रॉब्लम है, आप समझ सकते हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ से हिलाने में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आपको यहाँ पर सर्किट के सामने से हिलाना है दूसरे हाथ में, ठीक है। पहले हाथ में बीच को पकड़ना है और दूसरे हाथ में सर्किट के सामने को हिलाना है। अगर यहाँ से हिलाने से आवाज़ आता जाता है तो आप समझ जाइए कि यहाँ से प्रॉब्लम है, लूज प्रॉब्लम, ठीक है। अगर दोनों साइड से आवाज़ आता जाता नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो यहाँ पर स्पीकर ख़राब हो सकता है। तो यही कंडीशन आपको दोनों स्पीकर में करना है अगर आपका हेडफोन का दोनों स्पीकर ख़राब है तो, ठीक है। तो अधिकतर दोस्तों ये जो ईयरफोन के सामने से यहाँ से लूज होता है, या दोस्तों सबसे ज़्यादा तो यहाँ पर सर्किट के सामने से जो वायर होता है वह लूज हो जाता है, यहीं से ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। दोस्तों ये जो हेडफोन आप देख रहे हैं इसका भी प्रॉब्लम सेम यही है, इसका सर्किट के सामने से लूज प्रॉब्लम है। मैंने इसको चेक करके रखा है, ठीक है। तो इसमें दोनों स्पीकर में प्रॉब्लम है। अगर आपके में एक स्पीकर में प्रॉब्लम तो आपको एक को ठीक करना है, अगर दोनों में प्रॉब्लम तो दोनों को ठीक करना है। तो इस तरह से आपको पहले पता करना है कि कहाँ से लूज प्रॉब्लम हो रहा है। तो यहाँ से लूज प्रॉब्लम हो रहा है सर्किट के सामने से, मैंने चेक कर लिया है। तो सबसे पहले यहाँ से आपको डायरेक्ट कट कर देना है, ठीक है। पहले आपको खोलना नहीं है, पहले आपको डायरेक्ट कट करना है, दोनों स्पीकर को कट करना है, दोनों में प्रॉब्लम है। तो अब उसके बाद आपको क्या करना है, ये स्पीकर का जो वायर उसके कवर को निकालना है, हल्की सी यहाँ पर गर्म करेंगे और खींचेंगे तो इसका जो ऊपर का लेयर निकल जाता है, ठीक है। इसके बाद इसमें जो दो वायर होता है उसको अलग अलग करना है और दोनों वायर को भी इसके साथ जो धागे रहते हैं उसको भी यहाँ पर जलाकर क्लीन कर लेना है। दोनों स्पीकर को आपको ऐसे करना है, दोनों में प्रॉब्लम है तो, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको कन्फर्म करना है कि स्पीकर आपका सही है या नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आपको मल्टीमीटर लेना है और यहाँ पर से कंटिन्यू मोड पर, बजर मोड पर आपको सेट करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बजर मोड में सेट कर दिया है। अब इसके बाद एक एक करके दोनों स्पीकर को चेक करेंगे। यहाँ पर हमारा मल्टीमीटर चालू है, आप देख सकते हैं दोस्तों। मल्टीमीटर में कुछ प्रॉब्लम है, यहाँ पर जीरो शो नहीं हो रहा है लेकिन यहाँ चालू है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों पर आपको एक एक पॉइंट में रखना है। तो यहाँ पर से रीडिंग शो कर रहा है, इसका मतलब ये जो ईयरफोन है वह एकदम ओके है यहाँ से कट करने के बाद, ठीक है। और ठीक इसी प्रकार से आपको दूसरा भी स्पीकर है उसको भी इस तरह से चेक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर भी दोनों प्रॉब्लम, दोनों पिन को रखते हैं यहाँ पर और आप देख सकते हैं इसमें भी रीडिंग शो कर रहा है, इसका मतलब ये स्पीकर भी यहाँ से सही है। जो इसका लूज प्रॉब्लम था जहाँ से हमने कट किया उसके बाद से है, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से आपको फिर से रिकनेक्शन करना है। तो इसके लिए आपको सर्किट को ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो कट का निशान होता है, आप ध्यान से देखिएगा, वहाँ से आपको नाखून की सहायता से इसको निकाल लेना है, या आप एक साइड से ऊपर करेंगे तो ये हल्की सी जगह बन जाता है और आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने निकाल दिया। अब जो हमने वायर कट किए तो यहाँ पर लटका हुआ है और यहाँ से दो पॉइंट में जुड़ा हुआ है, उसी पॉइंट में आपको स्पीकर को जोड़ना है। आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो यहाँ पर दोनों पॉइंट को पहले साफ कर लेते हैं इस तरह से, और इसमें का कोई भी एक स्पीकर को हम यहाँ पर लगाएंगे। आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं, जिन दो पॉइंट में जुड़ा हुआ था उसी दो पॉइंट में आपको यहाँ पर जोड़ना है। यहाँ पर एस और स्पीकर लिखा हुआ रहता है, तो यहाँ पर हम दोनों पॉइंट में स्पीकर के तार को जोड़ दिया है। तो इस तरह से दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है यह सॉल्व हो चुका है। अब ठीक इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, जो दूसरे साइड का स्पीकर है उसको भी यहाँ पर से हम रिकनेक्शन करेंगे, ठीक है। तो इसको इस तरह से आपको खोल लेना है नाखूनों की सहायता से या इस तरह से उठाकर। तो यहाँ पर भी जो कटा हुआ तार लटका हुआ है तो ठीक उसी पॉइंट में हमें जोड़ना है। आप देख सकते हैं कि इस पॉइंट में स्पीकर का तार जुड़ा हुआ था। आप उल्टा सीधा कैसे भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। जो भी कलर का तार हो, आप दो तार को इस तरह से आपको जोड़ना है, ठीक है। जोड़ने से पहले आपको रांगा लगा लेना है, इस बात को आपको याद रखना है। तो यहाँ पर से भी हमने यहाँ दूसरे स्पीकर को जोड़ दिया है, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद आपको वापस से पैकिंग कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो हेडफोन होता है उसका
लूज प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।